अस्सलाम वालेकुम। कर्ली मार्ट में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कर्ली मार्ट में खुशामदीद। दोस्तों, हम आए हैं आपके साथ आज बेसियस पोर्टेबल मिनी कार वैक्यूम क्लीनर का रिव्यू शेयर करने के लिए। लेकिन सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियो अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, ये एक वायरलेस हैंडल्ड 4000Pa ऑटो कार इंटीरियर क्लीनर है जिसकी प्राइस सिर्फ 7000 से लेकर 10,000 के दरमियान है। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा जो है यूज़फुल क्लीनर है, मशीन है जो आपकी कार के सीट्स को और सोफ़ा गैप्स यहाँ तक कि ऑफिस की बोर्ड को जो है साफ़ करने में मदद देता है। और इसकी जो है हाई क्वालिटी एविएशन अलॉय जो है बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल और रेजिस्टेंट है जो कि आपको वायरलेस टेक्नोलॉजी को यूज़ करने में मदद देता है। ये बहुत ज़्यादा आसान है इसको इस्तेमाल करना और जो है ये एक सेल फ़ोन के साइज़ जितना जो है मशीन है जो कि आप एक हाथ से आसानी यूज़ कर सकते हैं। एक जो है की है इसके साथ जो आपको प्रेस करके जो है आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं और 4000Pa स्ट्रॉन्ग इसकी सक्शन है। इसके अलावा जो है ये 3 पावर बैटरीज़ यानी कि ट्रिपल बैटरी लाइफ है इसकी और आप इसे किसी भी जो है किस्म के इस्तेमाल में जो है किसी भी चीज़ की सफाई के लिए जो है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बेसियस ब्रांड है इसका। रनिंग टाइम आपको ये 21 मिनट्स जो है प्रोवाइड करता है और इसका चार्जिंग जो टाइम है वो 3.5 आवर्स है। उसके अलावा आपको ये ब्लैक ये शाइनिंग सिल्वर में जो है अवेलेबल हो जाएगा और जब आप ये जो है ऑर्डर कराएंगे तो उसके साथ जो है आपको एक कार वैक्यूम क्लीनर, एक लॉन्ग फ्लैट नोज़ल, ग्रोइंग नोज़ल, क्लॉथ बैग्स और चार्जिंग केबल जो है आपको मिलेगी और चार्जिंग इनपुट पोर्ट इसका जो है वो टाइप C है। तो दोस्तों, फिर किस चीज़ का इंतज़ार है आपको? आप आसानी जो है इसे ऑर्डर करवा सकते हैं। बस आपने करना ये है कि डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करना है और इसे जो है ऑर्डर करवा लेना है। उम्मीद है आपको हमारा ये प्रोडक्ट रिव्यू पसंद आया होगा। तो दोस्तों, अपने कमेंट्स में जो है अपनी राय का इजहार जो है करना मत भूलिएगा और हमें जो है अपनी दुआ में याद ज़रूर रखिएगा। मिलते हैं आपसे नई वीडियो अपडेट के साथ। इजाज़त दीजिए हमें। अल्लाह हाफ़िज़।